जन्नत नहीं लेकिन जन्नत जैसी। मैं तुमको उत्तराखंड में एक ऐसी जगह बताऊंगा जहां तुम्हें ठंडी हवा, सुकून माउंटेन्स और पूरा अनरियल वाइब एक साथ देखने को मिलेगा। अगर कभी इसको विजिट करोगे तो आ जाना कोटद्वार रेलवे स्टेशन से 80 रुपए की बस से आ जाओ टिपिन टॉप पॉइंट पौड़ी गढ़वाल। यहाँ आकर तुम सिटी स्ट्रेस पूरा भूल जाओगे। अगर तुम्हें हिडन माउंटेन प्लेसेस एक्सप्लोर करना पसंद है तो रील सेव कर लो, क्योंकि ये जगह शायद तुम्हारे लिए ही है और जिसके साथ यहाँ आना है उसको रील शेयर कर दो। बाकी फॉलो कर लो इस 99 हिडन प्लेस सीरीज को, क्योंकि आने वाला नेक्स्ट प्लेस शायद तुमने भी कभी ना देखा हो।